और भाई आज तो अपना टायर बदला जाएगा भाई। सोचना 16 साल में अपना टायर बदलने वाला है भाई। 16 साल में अपना टायर बदलने वाला है। तो फ्रेंड्स फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने डेस्टिनेशन पे, श्री गणेश टायर्स। यहाँ पर लेंगे अपने गाड़ी का टायर, क्योंकि इसका जो आगे का टायर है ना कुछ ज़्यादा ही बुरा हालत हो चुका है इसका। भाई देख रहे हो पूरा घिस गया है, पूरा हाथ में ही लग रहा। ये देखो काफ़ी बुरी हालत हो गया यार। चलो अब लेंगे यहाँ से टायर और देखते कितने का पड़ता है। वो उधर सीएट वाले के पास, गणेश वाले के पास। देख रहा वो कितने बड़े बड़े टायर थे यहाँ पे भाई। एक एक टायर 18-18 हज़ार के मिलते हैं, पता है क्या? फिर एक टायर की कीमत सिर्फ 18,000 रुपये है। सोचिए इस एक टायर की कीमत सिर्फ 18,000 रुपये है। हाँ रनिंग भी तो है। टायर बढ़िया है वैसे अपना, टायर बढ़िया है, MRF कंपनी का है भैया। साइज बराबर है ना? 75 बस राइट। भैया हमारे है। तो फ्रेंड्स फाइनली हमारे गाड़ी का टायर भी लग चुका है और ये रहा उसका फाइनल लुक। पहले भी यही वाला टायर था, ऐसे ग्रिप का था, अभी भी हमने वही लगाया है। ये रहा हमारा सेक्शन 275 1842P। भाई पूरा हमको 1500 रुपये लगे भाई इस टायर के लिए। बहुत अच्छा है, कल गाड़ी भी धो लेंगे हम लोग। चलो ये देखो फ्रेंड्स, नया मेडिकल्स ओपन हुआ है, साई मेडिकल स्टोर्स। तो दोस्तों इसी के साथ इवनिंग टाइम हो चुका है और आज का डे करेंगे हम एंड। थैंक्स फॉर वॉचिंग। से बच्चे खेल रहे हैं यार।